ये फीमेल है माशाल्लाह, आप चेक करें, ये देखें और खूबसूरत। मुंह निकाल यार होते हैं दोंदी, ये सारे दुधन चारों की चारों दो दांत है। आपने क्या करना, सिर्फ इसमें ब्रीडर छोड़ देना अच्छे वाला माशाल्लाह, प्योर वाइट और बिल्कुल खूबसूरत ये है माशाल्लाह, चारों की चारों सेहतमंद। और ये देखें आप इनके कद और वज़न देखें माशाल्लाह, इनके नाक देखें। इधर टोर यार जल्दी थे, ये आप चेक करें माशाल्लाह, बिल्कुल चारों की चार बिल्कुल नुकरी और कोई दाग धब्बा नहीं है इनको। आप देखें ये वीडियो में भी आप नज़र आ रही हैं टोर यार इन्हें को, ये आप देखें माशाल्लाह। टोरिया टोरिया जल्दी थी, ये आप देखें टोर टोर